Alright students, so in this video we are going to cover shortcuts for inverse trigonometry. कोशिश करेंगे कि method of substitution और formula की जगह अगर हम सिर्फ values put करते हैं, so how it can be useful in solving objective type problems very quickly. Okay, so this is the target of this particular video. Disclaimer, all methods taught in this video are not rules. So पहली बात इसका मतलब क्या है कि वो rules की तरह याद नहीं रखना है. So That's what I have said, they may or may not apply to every question. So, बहुत सारे बच्चे पूछते हैं सर अगर इसमें हम ये पुट करते तो क्या होता, अगर हम ये पुट करते तो क्या होता. आई हैव नो आंसर टू इट. दैट इज वाई दे आर शॉर्टकट्स, राइट? दे डू नॉट डिफाइन एनी रूल्स. वो रूल की तरह काम नहीं करते. दिस शुड बी योर लास्ट रिसोर्ट टू अटेम्प्ट अ क्वेश्चन. इट शुड नॉट बी दैट आप whenever you take a question, you start thinking of a shortcut. This is your last resort, right? That is why we are doing it very late. After doing a lot of questions on a particular chapter, then you should think of applying shortcuts. And do not focus or devote too much time, preparation time in shortcuts. So please do not do this activity, because otherwise your rank will not come. Believe me, so people who are targeting a very good rank, or let's say a score of in JEE mains, if we talk about a JEE mains score of more than 200, so for them shortcuts is not a big deal, right? For them, they can just score 200 by just pure knowledge. So shortcuts should be learned. It is good. That means you are cracking the code. But please keep these all four things in mind. All right, let's start the session then. So the first question says that you have to find the value of k, and this is a very particular question and a very famous problem, that if cos inverse x by 2 plus cos inverse y by 3 is equal to theta, and if 9x square minus 12xy, this is equal to k, something like this, a big thing. Now you need to figure out that what is the value of k. Now simply put, अगर आप इसको दूसरे तरीके से करते तो इसमें क्या करते हैं, इसको अल्फा बीटा एंगल लेके, और ये बड़ा लंबा चौड़ा क्वेश्चन है, मतलब सॉल्व करने में इट विल टेक अराउंड 2 मिनट्स. बट नाउ व्हाट यू कैन डू वेरी क्विकली, सी, सो वील यूज मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन. व्हाट वील डू, वील यूज मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन. व्हाट आई विल डू, आई विल सब्स्टिट्यूट एक्स इक्वल टू जीरो. ओके, सिंस इट इज ट्रू फॉर एनी वैल्यू ऑफ एक्स एंड वाई, देर इज नथिंग गिवन स्पेसिफिकली, सो दैट मीन्स आई कुड वेरी वेल डू दिस, राइट? इफ आई टेक एक्स इक्वल टू जीरो, सो और लेट्स से पुट वाई इक्वल टू जीरो, दैट विल बी मच ईजियर. वाई, बिकॉज जनरली वेन यू वेन एवर यू टेक सब्स्टिट्यूशन, थिंक ऑफ पुटिंग अ वन वेरिएबल जीरो एंड द अदर वेरिएबल वन और प्लस माइनस वन. दिस इज द बेस्ट थिंग दैट आई कैन गिव टू यू. सो इफ आई पुट एक्स इक्वल टू वन एंड वाई इक्वल टू जीरो, एंड डू नॉट आस्क मी सर वाई आई हैव डन दैट, यू कैन हैव, यू शुड ट्राई बाय पुटिंग योर ओन वैल्यूज. यू विल ऑटोमेटिकली फाइंड दैट दिस वॉज द ईजिएस्ट वे टू डू दिस प्रॉब्लम. सो देन वॉट विल बी द वैल्यू ऑफ थीटा, दैट विल बिकम कॉस इनवर्स 1/2 plus cos inverse 0, that is the value you will get. So this is nothing but, what is this, cos inverse 1/2 is 60 degree and this is 90 degrees, so the net value of theta becomes 150 degrees, right? Any problems till that? No problems. So but if you do that, since you have taken x equal to 1 and y equal to 0, now see what this actual becomes. So this thing becomes 9 minus 0 plus 0. Now you understand why I have taken y equal to 0 and not any other value, because two of the terms then become 0. Either you could have taken x equal to 0 also. Okay, so now this becomes k square sine square 150. We know the value of 150. What is the value of 150? Tell me. Yes, 1/2, perfectly. So this becomes 9 is equal to k square by 4. That's it, question over. Can you see how simple this problem has now become? K square is equal to 36. Can easily say the value of k is nothing but plus minus 6. So the method of substitution works, it works very well, but you have to decide that what values you have to take of the different variables, and do try to take 1, 0 and minus 1, these kind of values. Okay, but again, this is not a rule, it may or may not work, so keep that in mind always. This will automatically come with the practice. Okay, the next problem, again a very common problem, so I have tried to take all the common problems. So it says x square plus y square plus z square is equal to k square, and there is tan inverse summation of tan inverse, which also follow a pattern, x y by z, फिर क्या आया y z by x, फिर आया z x by y, तो cyclic order बन रहा है. तो cyclic order बन रहा है, तो hint मिलती है जब भी आपको कुछ cyclic order मिले, तो cyclic order जरूर देखा करें क्वेश्चन में, अगर cyclic order बन रहा है. So if there is cyclic order, this gives you a hint that
shortcut could be applied. Shortcut may be applied. ठीक है, तो may बार बार मैं use कर रहा हूँ word, so it may be applied. Okay, जरूरी नहीं है हर बार ही काम करे. अब और क्या hint मिलती है कि answer देखो कहाँ depend कर रहा है. Answer क्या k के ऊपर dependent है, x के ऊपर dependent है, y? No, it is not dependent. So that means again we can put any value of x, y and z for k. And सबसे अच्छी बात क्या है कि आप इसमें सब जगह क्या करो, equal values put कर दो. उसे क्या होगा अगर हम x, y और z को 1 पुट कर देते हैं तो अंदर कैलकुलेशन करने के लिए कुछ भी नहीं बचा. और यहां से k स्क्वायर की वैल्यू क्या आ गई, सॉरी 3, रूट 3 मैं लिखना शुरू कर रहा था, बट यस, सो k स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 3. दैट मीन्स k कुड टेक वैल्यूज प्लस माइनस रूट 3. कौन सी लोगे बताओ, जरा खुद सोच के बताओ, प्लस वाली या माइनस वाली. आंसर्स बताएंगे ये तुम्हें. आंसर्स में देखो क्या है, पॉजिटिव वैल्यूज भी आ रही हैं और नेगेटिव वैल्यूज भी आ रही हैं, दोनों है. तो एक बार काम करें, पहले के को रूट थ्री ले लेते हैं. सो अगर के रूट थ्री से आंसर आ गया तो हमें आगे बढ़ने की जरूरत पड़ेगी ही नहीं. ठीक है, शॉर्टकट्स में ये देखो हिट एंड ट्रायल चलेगा ही चलेगा. डू नॉट जस्ट आस्क मी कि सर आपने रूट थ्री क्यों लिया, माइनस रूट थ्री क्यों नहीं लिया. आई हैव नो डेफिनेट आंसर फॉर इट. ये मेरी प्रेफरेंस थी कि यार मुझे पहले रूट थ्री पसंद था तो मैंने वो ले लिया. और ये देखो क्वेश्चन क्या बन गया, नेट 3 टाइम्स 10 इनवर्स 1 बाय रूट 3. एनी प्रॉब्लम्स? So what is 10 inverse 1 by root 3? We also know this value, pi by 6. So pi by 6, khatam, question over, pi by 2 aa gaya, lo ji, match hi ho gaya answer. Aage jane ki ab zarurat hi nahi hai. Multiple choice hota to k minus 3 dal ke bhi, minus root 3 dal ke bhi value nikal ke match karne ki, I would have tried to solve it. But minus root 3 dalne ka koi bhi fayda nahi hai. Kyun? Kyunki yahan notice karo, 10 inverse hai, 10 inverse ka principal value, ye kya answer deta? Negative. Negative mein 10 inverse जब आता है तो प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच कहाँ जाती है, फोर्थ क्वाड्रेंट और नेगेटिव एंगल, फोर्थ क्वाड्रेंट और इनफैक्ट वी शुड से नेगेटिव आंसर्स आद नेगेटिव एंगल. माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू बोलते हैं ना, तो वो तो है ही नहीं. तो इसका मतलब के की वैल्यू सिर्फ पॉजिटिव डालनी थी. अगेन इफ यू नोटिस दिस इज बिकम्स अ बेसिकली जो आपको बोलना नहीं चाहिए कि 10 मिनट तो नहीं, 10 मिनट ज़्यादा बोल गया, 5 मिनट इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में लगते हैं नॉर्मल तरीके से. ये कितने में रिड्यूस हो गया, 10 सेकेंड प्रॉब्लम. लेट्स मूव टू द नेक्स्ट प्रॉब्लम. सी अगेन, सो वाई एंड टैन इनवर्स सीरीज इज वेरी फेमस. टैन इनवर्स सीरीज जो है बहुत फेमस है हर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, जब अगर आपसे इनवर्स के क्वेश्चन पूछने हो. अब देखो इसमें C1, C2, C3 और CN पैरामीटर्स हैं और स्टार्टिंग में X और Y भी आ रहा है. ठीक है, तो हमें पता है इन क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करा जाता है कि आप इसको टैन इनवर्स ए माइनस टेन इनवर्स बी फॉर्म में ब्रेक करो. एंड ये उस हिसाब से भी अगर करोगे तो आसान क्वेश्चन है. मैं ये नहीं कह रहा कि ये टफ क्वेश्चन है, बट स्टिल वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट हाउ वी कैन अप्लाई वेरी सिंपल शॉर्टकट्स, राइट. सो अगर हम आंसर नोटिस करें, दे आर नॉट डिपेंडेंट ऑन एनी ऑफ दीज C1, C2, C3 एंड अप टिल CN. सो दे आर नॉट एक्चुअली डिपेंडेंट ऑन एनी ऑफ देम. सो वॉट आई विल डू, आई विल सब्स्टिट्यूट सच अ वैल्यू जो क्वेश्चन भी नहीं बिगाड़ेगी. तो देखो ऐसा भी वैल्यू मत डाला करो जो क्वेश्चन बिगाड़ दे. अब अगर मैं इन सबको जीरो डाल देता हूं तो क्या क्वेश्चन बिगड़ रहा है, क्वेश्चन बिगड़ नहीं रहा है. क्यों? क्योंकि डिनोमिनेटर में जीरो नहीं आया. डिनोमिनेटर में भी जीरो आ जाए तो बिगड़ना नहीं है क्योंकि टेन इनवर्स है, हमें पता है वो एंगल क्या हो जाएगा, पाई बाय टू. बट लेट्स सी व्हाट हैपेंस व्हेन यू डू दिस. सो ये क्या बन गया, टेन इनवर्स कितना बना, ये अगर मैं इन सबको जीरो डाल देता हूं, ठीक है, तो ये कितना बन गया, माइनस फाइव बाय एक्स. Got it? अगली वैल्यू क्या बनी है, सारे देखो एंगल्स, सिंस दे आर ऑल जीरो, राइट, सो आई कैन से दिस इज टेन इनवर्स जीरो. टेन इनवर्स जीरो, ऑल ऑफ देम विल बिकम व्हाट, टेन इनवर्स जीरो. एनी कन्फ्यूजन स्टिल नाउ, यू गॉट द आंसर. ठीक है, तो आंसर क्लियर है. देखो इससे आ रहा है माइनस टेन इनवर्स वाई बाई एक्स. ठीक है, बट दिस इज अ प्रॉब्लम फॉर हमार एंड की क्वेश्चन में टाइपो हो गया है थोड़ा, कि आखिर में स्क्रीन में आया नहीं क्वेश्चन. तो मान के चलो कि लास्ट में यहाँ पर एडिट था, मैं ऐड कर देता हूँ टेन इनवर्स वन बाय सी एन. ठीक है, अब मैंने लास्ट में ये ऐड कर दिया टेन इनवर्स वन बाय सी एन. तो अब अगर टेन इनवर्स वन बाय सी एन था तो लास्ट वाली वैल्यू क्या बन जाएगी, टेन इनवर्स वन बाय ज़ीरो. ये वाली वैल्यू क्या बन जाएगी, वन बाय ज़ीरो. तो आई कैन से टेन इनवर्स इन्फिनिटी. वॉट इज़ द वैल्यू ऑफ टेन इनवर्स इन्फिनिटी, दैट हैपन्स एट पाई बाय टू. सो देख रहे हो क्वेश्चन कितना ज़्यादा आसान हो गया. अभी क्या बन गया, पाई बाय टू माइनस टेन इनवर्स
वाई बाय एक्स, ये क्या बन गया कॉट इनवर्स वाई बाय एक्स, cot inverse y by x, we know this identity and we also know since answers are not in terms of cot inverse, so ye kya ho jayenge reciprocals, tan inverse x by y. Great, question over. C, so you can again see this again reduces to or boils down to 10 second problem. That is what I'm trying to teach you, that if you understand the concept of method of substitution, nothing is tough. Okay, now let's see this particular question. Now this also is method of substitution. Har cheez mein hum kahan ghus rahe hain ki method of substitution ki substitute karke agar answer nikal sakte hain to solve karte hain. Is type category ke question mein zyadatar students ko dikkat aati hai, wo kyun abhi discuss karta hu main. Sabse pehle dekho ki kya values daloge jisse question jo hai thoda aasan ho jaye. Kya values dalen batao. To sabse pehla khayal yahi aata hai sir cos x ko 0 dal dete hain. तो इसका मतलब x को आपने क्या पुट कर दिया है 90 डिग्री. सो ये जो LHS था, जो क्वेश्चन था, इसकी वैल्यू कितनी बन गई, फिर ये आ रहा है cos इनवर्स 2/3. सारे आंसर्स कैसे हैं tan इनवर्स की भाषा में है भैया, ठीक है. तो अच्छा आंसर्स की अगर हम देखें tan इनवर्स को, इसको हम किस में कन्वर्ट कर लेते हैं, कन्वर्ट इनटू tan इनवर्स, कन्वर्ट कर दो tan इनवर्स में. तो कन्वर्ट करोगे tan इनवर्स में तो कितना बनेगा ये बताओ जल्दी से. सो आप ट्राइंगल कंप्लीट करके कर सकते हो कि भाई ये हाइपोटन्यूज हो गई, ये बेस हो गया, तो आ रहा है tan इनवर्स रूट 5 हाँ बाई 2, ठीक है. तो आंसर जो है वो आपका फिर ये होना चाहिए, बस इस तरीके से मैच करोगे जो चारों ऑप्शन में से ये आंसर दे देगा वो आंसर हो जाएगा. तो अगर मैं ए से ही स्टार्ट करता है तो देखो 90 डिग्री पुट करोगे तो tan 45 बन गया. tan 45 कितना होता है जल्दी से बता दो. सो ये हुआ tan इनवर्स 1/√5 इंटू tan 45, बिकॉज x कितना लिया है तुमने 90 डिग्री, tan 45 तो 1 होता है भाई, तो ये आंसर आ गया. तो ये तो आंसर नहीं है. अब देखो जल्दी से देख लो एक, इसका मतलब सिर्फ तुम्हें करना क्या है, देख रहे हो कितना आसान हो गया, tan x by 2 तो क्या हो गया 1 हो गया ना, क्योंकि x कितना है 90 डिग्री है ना भाई, बस सी आंसर दिख रहा है. देखो सीधा सीधा सॉल्व भी करने की जरूरत नहीं है, खत्म. अब यहाँ पर कई कई बार कन्फ्यूजन होती है कि सर यहाँ हो सकता था दो आंसर मैच कर दें, तो भैया मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ कि I do not have a rule book to tell you. These are shortcuts. They are not rules. So, हो सकता था यहाँ पर A और C बनते तो फिर हमें solve करना पड़ेगा. फिर जुगाड़ method काम नहीं कर रहा है. ठीक है? चलिए जी, next problem. Last problem देखते हैं आज की इस trick method की. So, SN कहता है, अब फिर से देखो series problem. Notice करो, series problem ज़्यादा हम कर रहे हैं. तो ये सारे standard problem हैं जो मैंने लिए हैं. ये बहुत high probability है कि इस type के question paper में आए कहीं ना कहीं. तो सीरीज इस तरीके से दे रखी है अप टू एन टर्म्स. जब सीरीज अप टू एन टर्म्स आता है तो एक और मेथड देखो. तो सीरीज का सम अगर एन टर्म्स का निकाल लो, ये हमने हो सकता है तुम लोगों को कहीं पढ़ा भी हो तुम लोगों ने या पढ़ाया गया हो तुम्हें अपने सीक्वेंस सीरीज वाले चैप्टर में. सो क्या बन जाएगा एन टर्म्स के लिए, तो आप क्या करो सम सम टिल एन इक्वल टू वन निकाल लो, एन इक्वल टू वन. सो अगर मैं एस 1 निकालता तो फॉर्मूले में क्या बनना चाहिए था, इसका मतलब सिर्फ पहली टर्म आंसर आना चाहिए था, दैट इज x बाय एक्स स्क्वायर प्लस 2, यही बनना चाहिए था सिर्फ. ठीक है, अब देखिए कौन सा ऑप्शन आफ्टर पुटिंग n इक्वल टू 1, सो अब हर ऑप्शन में आप क्या करोगे n इक्वल टू 1 पुट कर दो. सो जो n इक्वल टू 1 पे ये चीज आपको दे देगा इसका मतलब वो आपका आंसर होगा. सो फिर से अगर हम a से ट्राई करें तो ये क्या बना tan इनवर्स 2/x माइनस tan इनवर्स 1/x, यही बनेगा. अब अगर a माइनस बी का फॉर्मूला लगाओ तो क्या बनेगा, ये देखो tan इनवर्स कितना हो गया 2 - 1/x, तो ये आ गया 1/x अपॉन 1 + 2/x², यही बनेगा. ठीक है, ये दिख रहा है तुम्हें आंसर मैच हो गया. ये अब कह सकते हो कि ये थोड़ा लक की बात थी कि मेरा पहला ही आंसर जो मैंने निकाला वो मेरा आंसर सीधा का सीधा जाके मैच हो गया. जनरली ऐसा नहीं होता है, मैं मानता हूँ सॉल्व करना पड़ेगा, बट कांट हेल्प इट, ये हमारा पहला ही ऑप्शन था जो मैच हो गया, खत्म. बट इसमें जेई मेन्स आपको थोड़ा तंग कर सकता है या जेई एडवांस लेवल पर तंग कर सकता है कि हो सकता था कोई और आंसर ऑप्शन भी ये दे रहा हो. तो इस मेथड से थोड़ा सा बच के रहना पड़ेगा तुम्हें कि n इक्वल टू 1 हो सकता था बी ऑप्शन भी कुछ ऐसा आंसर से. तो अगर जैसे बी को देखते हो तो n को यहाँ जल्दी से वैल्यूज डाल के देख लो, n को 1 डालोगे तो ये तो 0 बन गया.
तो ये तो आंसर नहीं है। चलो ठीक है, अगर मैं यहाँ एन को वन डालता हूँ तो ये भी जीरो बन गया, कितना आ गया 10 इनवर्स 1 बाई एक्स, सो ये भी आंसर नहीं है। ये और चेक कर लेते हैं, तो यहाँ प्लस है तो प्लस अगर डालोगे तो यार ये ऊपर आके क्या हो जाएगा ऐड, तो ये भी आंसर नहीं है। तो जब इस तरीके का मेथड सॉल्व करते हो जहाँ एन को वन डालते हो, प्लीज़ कीप इन माइंड चारों में आंसर्स में जरूर डाल के देखना, क्योंकि यहाँ पर प्रॉबिलिटी हाई होती है कि दो से या एक्चुअल में दो आंसर्स मैच कर जाए, यहाँ पर प्रॉबिलिटी हाई है इस चीज़ की, राइट। सो अगर दो आंसर्स मैच करते हैं तो फिर तुम क्या कर सकते हो बिना सॉल्विंग के, एन इक्वल टू वन पे दो आंसर्स मैच हुए थे, अब एन इक्वल टू टू के लिए कर लो। एन इक्वल टू टू का क्या मतलब हुआ, टी वन प्लस टी टू, इससे और बाइफर्केशन हो जाएगा, ठीक है। सो दीज आर दी शॉर्ट ट्रिक्स दैट यू कुड एक्चुअली अप्लाई एंड सॉल्व इन एनी ऑफ दी चैप्टर्स। इनफैक्ट मैंने अभी सिर्फ यूज केस लिया इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का, आप इसको कहीं भी लगा सकते थे, ठीक है। और प्लीज़ डू कीप इन माइंड द डिस्क्लेमर, ये रूल बुक नहीं है, हर जगह नहीं लगाना है, इसी के लिए बैठ के तैयारी नहीं करनी है, तैयारी कॉन्सेप्ट के लिए करनी है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, आई होप दिस वॉज प्रोडक्टिव फॉर यू इन द लॉन्ग रन एंड टूडे एज वेल, एंड ऑब्वियसली एज आर मिशन स्टेटमेंट सेज, इट इज़ इन लाइन विद द मिशन टू डीमोक्रेटाइज एजुकेशन, सॉरी आई मिसस्पेल्ड इट, माय बैड, डेमोक्रेटाइज एजुकेशन, क्वालिटी एजुकेशन शुड बी द राइट ऑफ ईच एंड एवरी स्टूडेंट, दैट इज वॉट वी गाइज आर डूइंग एट मैथ ऑन गो। गॉड ब्लेस यू ऑल, आई विल कम अप विद अनदर वीडियो ऑफ सच काइंड सो दैट यू गाइज कैन कीप योर स्टडीज पम्प्ड अप ऑल द टाइम। थैंक यू।